5,000 रु अधिक बेआईन कफ सिरप को जबत करिला पुलिस। संबलपुर पुलिस एभली बड़ धरणर चढ़ाऊ करी कफ सिरप गुड़ी को जबत करिसेंती। यह सहित 20 जन को अटक रखिसेंती। तेबे तमिलनाडु रे कफ सिरप पी किछि छुआंक मृत्यु परे पुलिस एबे सजग हो जाइछे। तेबे 5,100 बोतल कोरेक्स बरईपाली पुलिस जबत करी 20 जन को गिरफ्त करिछि। कटक रु संबलपुर को पिकअप रे एही सब कोरेक्स आसिथिया बेले पुलिस पिकअप सह कोरेक्स सब धरिबारे सफल होइछि। 195 केस नंबर रे गोटे एनडीपीएस सेक्शन रे गोटे केसटा हेछि। आपण माने देखत स्पेशली फेस्टिवल सीजन रे जो कप सिरप को लेके सब जिल्ला रे चालुछंती और ओडिशा सरकार रे भी प्राथमिकता रही छथि सब तरह कि आपण देखंतु तमिलनाडु रे भी कप सिरप रिलेटेड बहुत बड़ा बेआईन फैक्ट्रीटा निर्मित होछंती। तो बरईपल्ली पुलिस स्टेशन रे गोटे इंस्पेक्टर तांका टीम भलो काम करिसंती। आगरो में नोटिस देथिलु कि फेस्टिवल सीजन रे टिक कड़ाकड़ी हो से हिसाब रे हमें गोटे केस रजिस्टर हेछि। पाखापाखि हमें 20टा एक्यूज को अरेस्ट करिछु। से गोटे पिकअप और गोटे स्विफ्ट डिजायर हिसाब रे एस्कॉर्ट करके कटक रु से माने मालटा आनिथिले। ताकरे एठा से लोकल छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटर को से माने आइडेंटिफाई करिसंती। ताको से आसिक मालटा समूह पड़ारे बिक्री करिवार ताकर प्लान थिला। से प्लान अनुसार अच्छी लोकेश प्रधान महेंद्र किसान प्रभात वही अमोद कराली और मनीष सिंह 5टा लोक मैंने कटक जाइए गोटे पिकअप नहीं जाइए गोटे एस्कॉर्ट हिसाब से गोटे स्विफ्ट डिजायर गाड़ी भाड़ा को लेकिन जाइए। तो पाखापाखि 15 लाख टंकार से मार्केट वैल्यू अनुसार 5,000 कप सिरप बोतल से आनी पाखु एते मोबाइल और 40,000 टंका भी केस सीज होइछि। तेबे कोरेक्स भर्ती पिकअप वैन को गोटे कार एक्सकॉर्ट करी नेउथुवा बेले कार मध्य जबत होइछि। तेबे गिरफ होइतिबा 20 जनक मध्यरु 5 जन व्यक्ति मुख्य कर्पटदार बोली संबलपुर एसपी कहिसंती। तेबे केवल आईनगत कार्यानुष्ठान नुहे परं एमाने संपत्ति बाज्याप्ति पई प्रक्रिया आरंभ करा जिवो बोली संबलपुर एसपी सांबादिक सम्मेलन रे सूचना दैछंती। तेबे एमानक संगरे आउ केउ माने संपृक्त अछंती एही बेआईन कप सिरप चालाण रे ताकु भी नै खोलताड़ करूछि पुलिस। संबलपुर मानस साहू का रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी।